प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं। Guys, it's Siddharth and so guys, we are ready to go for an interview. So आगे देखते हैं हम कैसे पहुंचते हैं और हमें यहाँ से 22 किलोमीटर दूर जाना है। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि हम किस रूट से जाते हैं और कौन सा रूट हम लेते हैं, बाय बस, बाय ट्रेन और एनीथिंग एल्स। मैं सब इस वीडियो में बताऊंगा, तो एंड तक बने रहिएगा और दुबई को एंजॉय कीजिए। लेट्स गो विथ मी। सो गाइस, वी आर आउट फॉर एन इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं। लिफ्ट भी आ चुकी है, लेट्स गो। और भी मैं बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा कि यहाँ पे और कैसे आप ट्रैवलिंग कर सकते हो। वैसे यहाँ पे ट्रैवलिंग के लिए एक कार्ड है, दुबई का एक कार्ड है, मैं आपको बता दूंगा, फोटो भी और उसका नाम भी। इट्स एन नॉल कार्ड। सो उसमें बैलेंस कैसे करते हैं और भी सारी चीज़ें बताऊंगा, बट स्टे ट्यून्ड। और गाइज, हमारे घर से थोड़ा सा वॉकिंग डिस्टेंस है पहला बस स्टेशन। तो फर्स्ट बस स्टॉप यहाँ पे है, तो हमें यहाँ से जाना पड़ेगा और वहाँ के लिए हमें वापस पीछे जाना पड़ेगा, क्योंकि रूल्स आर रूल्स। वी हैव टू क्रॉस फ्रॉम ज़ेब्रा क्रॉसिंग, इसीलिए कहते हैं ज़ेब्रा क्रॉसिंग पे ध्यान दीजिएगा दुबई में। Wait a minute. Who are you? वैसे एक और बात बताऊंगा कि यहाँ पे मेरे मोबाइल में भी इंटरनेट अवेलेबल नहीं है, बट यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है UGIS करके, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वो यहाँ पे फुल्ली दुबई मैप है और विदाउट इंटरनेट, सो यू कैन यूज़ इट ईजिली टू गो एनीवेयर इन द दुबई। सो चेक इट आउट इन द लिंक डिस्क्रिप्शन। मैं जस्ट यही बोलता हूँ कि ध्यान से चलिए और बी सेफ। अरे सुधरो रे, अभी तो सुधर जाओ। सो है गाइज, हम यहाँ बस का वेट कर रहे हैं। तब तक मैंने सोचा कि आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें बता दूँ यहाँ दुबई के लिए। जैसे कि आप, ये बड़ी अच्छी बात कही आप। आपको ट्रांसपोर्टेशन करना हो दुबई में, तो यहाँ के लिए मेट्रो पास है, उसको नॉल कार्ड बोलते हैं, और वो आपको 25 AED 25 दिरहम में आपको अवेलेबल हो जाएगा। उसमें 19 दिरहम का बैलेंस अवेलेबल हो जाएगा। सिल्वर कार्ड है, उसमें गोल्ड कार्ड भी आता है, जो कि कुछ काम का नहीं है। सिल्वर कार्ड इज़ बेस्ट फॉर एवरीवन, एंड वही चीज़ आपको मेट्रो में भी काम लगेगी और बस में भी आपको वही कार्ड यूज़ होगा, क्योंकि बस में यहाँ पे आपको टिकट अवेलेबल नहीं होती। ऐसे कैसे चलेगा दीदी? आपको कार्ड जस्ट टैप करना होता है, वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आगे, ठीक है। तो आप ये सिल्वर जो कार्ड है, सिल्वर नॉल कार्ड, वो आप कोई भी मेट्रो स्टेशन से आप परचेज़ कर सकते हो। वहाँ पे जाके आपको सिर्फ 25 दिरहम देने हैं और सिल्वर कार्ड आपको अवेलेबल हो जाएगा। उसमें 19 दिरहम का आपको बैलेंस मिलेगा, और उसी के साथ आप कोई भी एक स्टॉप क्रॉस करते हैं तो आपका 3 दिरहम कट होता है। ये जस्ट एन एडिशनल डेटा बोल सकते हैं। आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? वैसे 7.50 दिरहम आपका मिनिमम बैलेंस अवेलेबल होना चाहिए नॉल कार्ड के अंदर, क्योंकि यहाँ पे सबसे दूर में दूर भी आप अगर कोई भी स्टेशन तक जाते हैं तो आपको 7.50 दिरहम लगते हैं सबसे लंबे रूट में। सो आपका मिनिमम बैलेंस इतना होना चाहिए, और भी आगे देखेंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून विद सिद्धार्थ एंड आगे तक देखते रहिएगा। चलिए। सो गाइस, हम वो बस स्टॉप से निकल चुके हैं, क्योंकि वहाँ पे अभी और आधे घंटे के बाद बस आने वाली थी। यहाँ पे बस स्टॉप पे ये चीज़ की एक प्रॉब्लम है कि बसेस थोड़ी सी लेट आती है, चल झूठा। इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ मेट्रो ज़्यादा बेटर है यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए। बट फिर भी बसेस आर आल्सो गुड, बहुत ही अच्छे हैं यहाँ पे बसेस, सर्विस भी। और फिर से हम दूसरे बस स्टॉप की तरफ चलते जा रहे हैं।
अगर वहाँ पे जल्दी आ जाए तो बेटर है, वरना वहाँ पे भी हमें वेट करना ही पड़ेगा और इंटरव्यू का टाइम भी पास में आता जा रहा है। Seriously, what the fuck are you doing? देखते हैं आप लोग को मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ तक पहुँच चुके हो तो मैं मानता हूँ कि आपको पसंद आए वीडियो। नहीं। अगर नहीं आता है फिर भी आप बताइए कमेंट सेक्शन में, और पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, और नहीं आता तो मैं हर बार की तरह कहता हूँ डिसलाइक कर सकते हैं। अच्छा। और उसका रीज़न भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि क्यों आपको पसंद नहीं आया, तो मैं उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकूँ उस चीज़ पे। ठीक है, तो ये डेली व्लॉग ऐसे ही चलते रहेंगे और आपको भी मज़ा आता रहेगा। चलिए आगे देखते हैं और क्या क्या होता है मेरे साथ। स्टे ट्यून्ड। सो गाइस, लगभग हमारी बस आ ही चुकी है। अच्छा। फिर चलते हैं अंदर, देखते हैं और आपको भी दिखाऊंगा। वैसे ऐसा आता है सिल्वर का नॉल कार्ड। ठीक है, देखते हैं, चलिए बस में आगे आगे क्या क्या होता है। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं हम बस में बैठ चुके हैं, नहीं। पर अभी हमें जाना है बहुत दूर, और समथिंग हमें पहला स्टॉप 18 बस स्टॉप्स के बाद मिलेगा, और उसके बाद और 9 बस स्टॉप्स क्रॉस करने हैं। तो ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद हम डेस्टिनेशन पे पहुंचने के बाद आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए आप बस का मज़ा लीजिए विद थैंक्स।